हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, स्वागत है इस वीडियो में। आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा जीके और जीएस के मिक्स क्वेश्चन। ठीक है, मिक्स क्वेश्चन सभी टॉपिक से इस वीडियो में क्वेश्चन मिलेंगे आपको, एक या दो जरूर मिलेंगे क्वेश्चन। ठीक है, सभी वीडियो में सभी टॉपिक से। ठीक है, तो आप यदि नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा, जैसे ही वीडियो अपलोड को सबसे पहले आप तक पहुंचे। ठीक है, तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी। ठीक है, हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी। फर्स्ट ऑप्शन है नालंदा, सेकंड ऑप्शन है प्रयाग, थर्ड ऑप्शन है कन्नौज और फोर्थ ऑप्शन है आपका थानेश्वर। ठीक है, तो हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कन्नौज में। ठीक है, कन्नौज में। तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था। बुद्ध ने अपना उपदेश कहाँ दिया था। फर्स्ट ऑप्शन है सारनाथ में, सेकंड ऑप्शन है बोध गया में, थर्ड ऑप्शन है लुम्बिनी में, फोर्थ ऑप्शन है कुशीनगर में। ठीक है, तो बुद्ध ने अपना उपदेश कहाँ दिया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सारनाथ में। ठीक है, सारनाथ में बुद्ध ने अपना उपदेश दिया था, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मगध साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था। मगध साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था। फर्स्ट ऑप्शन है चंद्रगुप्त, सेकंड ऑप्शन है अजातशत्रु, थर्ड ऑप्शन है उदयन और फोर्थ ऑप्शन है आपका काला अशोक। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है, काला अशोक होगा। ठीक है, काला अशोक। तो मगध साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उदयन। ठीक है, उदयन जो था वो मगध साम्राज्य का अंतिम शासक था। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था। सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था। फर्स्ट ऑप्शन है चंद्रगुप्त ने, सेकंड ऑप्शन है बिंदुसार ने, थर्ड ऑप्शन है अशोक ने, फोर्थ ऑप्शन है कौटिल्य ने। ठीक है, तो सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका अशोक ने। ठीक है, अशोक ने सांची स्तूप का निर्माण कराया था, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सुविख्यात सूर्य मंदिर किस स्थान पर स्थित है। सुविख्यात सूर्य मंदिर किस स्थान पर स्थित है। फर्स्ट ऑप्शन है खजुराहो में, सेकंड ऑप्शन है आबू में, थर्ड ऑप्शन है आपका कोणार्क में। ठीक है, और फोर्थ ऑप्शन है धारचूला में। ठीक है, तो सुविख्यात सूर्य मंदिर किस स्थान पर स्थित है, तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोणार्क में। ठीक है, कोणार्क में। कोणार्क का सूर्य मंदिर सबसे प्रसिद्ध मंदिर माना गया भारत में। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म के हैं। श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म के हैं। फर्स्ट ऑप्शन है बौद्ध मत, सेकंड ऑप्शन है जैन मत, थर्ड ऑप्शन है हिंदुत्व, फोर्थ ऑप्शन है सिख मत। ठीक है, तो श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स जैन धर्म से। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे। मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे। फर्स्ट ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य, सेकंड ऑप्शन है समुद्रगुप्त, थर्ड ऑप्शन है अशोक और फोर्थ ऑप्शन है हर्षवर्धन। ठीक है, तो मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश के संस्थापक थे। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अजंता की एलोरा की गुफाएं किसके पास स्थित है। अजंता की जो एलोरा की गुफाएं हैं वो किसके पास हैं। फर्स्ट ऑप्शन है अजमेर के पास, सेकंड ऑप्शन है जयपुर के पास, थर्ड ऑप्शन है पटना के पास, फोर्थ ऑप्शन है औरंगाबाद के पास। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका औरंगाबाद के पास। ठीक है, अजंता की एलोरा की गुफा जो है वो आपकी औरंगाबाद में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पंचतंत्र के रचयिता कौन है। पंचतंत्र के रचयिता कौन है। फर्स्ट ऑप्शन है विष्णु शर्मा, सेकंड ऑप्शन है कालिदास, थर्ड ऑप्शन है तुलसीदास, फोर्थ ऑप्शन है प्रेमचंद। ठीक है, तो पंचतंत्र के रचयिता कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका विष्णु शर्मा। ठीक है, विष्णु शर्मा पंचतंत्र के रचयिता हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एशिया की रोशनी किसे कहा जाता है। एशिया की रोशनी किसे कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है स्वामी विवेकानंद को, सेकंड ऑप्शन है महात्मा गांधी को, थर्ड ऑप्शन है अकबर को, फोर्थ ऑप्शन है गौतम बुद्ध को। ठीक है, तो एशिया की रोशनी किसे कहा जाता है। ठीक है, एशिया की रोशनी किसे कहा जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गौतम बुद्ध को। ठीक है, गौतम बुद्ध को एशिया की रोशनी कहा जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमें आपको बता दूं कि थोड़ा पीडीएफ में मिस्टेक हुआ है, यहाँ पे थोड़ा महात्मा गांधी की जगह पे महात्मा गांधी थोड़ा गलत लिखा हुआ है। ठीक है, आप लोग कोऑपरेट करिएगा, पीडीएफ में थोड़ा मिस्टेक हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मनुस्मृति की रचना किसने की।
मनुस्मृति की रचना किसने की? फर्स्ट ऑप्शन है मनु ने, सेकंड ऑप्शन है कालिदास ने, थर्ड ऑप्शन है तुलसीदास ने और फोर्थ ऑप्शन है अश्वघोष ने। ठीक है, तो मनुस्मृति की रचना किसने की? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मनु ने। ठीक है, मनु ने। तो ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चैत्य मंडप किस धर्म के लोगों को का पूजा स्थल है? चैत्य मंडप किस धर्म के लोगों का पूजा स्थल है? तो फर्स्ट ऑप्शन है आपका यहूदी का, सेकंड ऑप्शन है सिख का, थर्ड ऑप्शन है बौद्ध का, फोर्थ ऑप्शन है पारसी का। ठीक है, तो चैत्य मंडप किस धर्म के लोगों का पूजा स्थल है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म के। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चैत्य मंडप जो है वो बौद्ध धर्म के लोगों का प्रसिद्ध पूजा स्थल है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अभिज्ञान शकुंतलम की रचना की गई है। अभिज्ञान शकुंतलम की रचना की गई है। फर्स्ट ऑप्शन है शूद्रक द्वारा, सेकंड ऑप्शन है कालिदास द्वारा, थर्ड ऑप्शन है भरत मुनि द्वारा और फोर्थ ऑप्शन है चारवाक द्वारा। ठीक है, तो अभिज्ञान शकुंतलम की रचना किसके द्वारा की गई है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कालिदास द्वारा। ठीक है, कालिदास द्वारा आपकी अभिज्ञान शकुंतलम की रचना की गई है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय संस्कृति का स्वर्णयुग था। भारतीय संस्कृति का स्वर्णयुग था। फर्स्ट ऑप्शन है मौर्य काल, सेकंड ऑप्शन है राजपूत काल, थर्ड ऑप्शन है चोल काल, फोर्थ ऑप्शन है गुप्त काल। ठीक है, तो भारतीय संस्कृति का स्वर्णयुग किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका गुप्त काल को। ठीक है, गुप्त काल को भारतीय संस्कृति का स्वर्णयुग कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई? प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ पर आयोजित की गई? तो फर्स्ट ऑप्शन है वैशाली में, सेकंड ऑप्शन है आपका कश्मीर में और थर्ड ऑप्शन है राजगृह में, फोर्थ ऑप्शन है मगध में। ठीक है, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ पर आयोजित की गई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मगध में। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी बौद्ध संगतियों के ऊपर। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई? ठीक है, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ पर आयोजित की गई? फर्स्ट ऑप्शन है वैशाली में, सेकंड ऑप्शन है कश्मीर में, थर्ड ऑप्शन है राजगृह में, फोर्थ ऑप्शन है मगध में। ठीक है, तो प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ पर आयोजित की गई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजगृह में। ठीक है, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ पर आयोजित की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजगृह में। अब फ्रेंड्स, मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी बौद्ध संगतियों के ऊपर। ठीक है, वो भी ट्रिक से। ठीक है, ट्रिक से मैंने वीडियो बनाई थी कि कैसे हम उन्हें याद कर सकते हैं। उसमें थोड़ा सा मैंने क्लू दिया था आपका, राजा महाराजा आजा वैश्य सबका काल है। ठीक है, इस प्रकार से मैंने एक ट्रिक बताई थी आपको। यदि आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो आप जाकर चैनल को थोड़ा सपोर्ट करिएगा। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजगृह में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, महावीर कौन थे? महावीर कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन 21वें तीर्थकर, सेकंड ऑप्शन है आपका 24वें तीर्थकर, फोर्थ ऑप्शन है आपका 23वें तीर्थकर और फोर्थ ऑप्शन है आपका 22वें तीर्थकर। ठीक है, तो महावीर कौन थे फ्रेंड्स? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 24वें तीर्थकर। ठीक है, 24वें तीर्थकर महावीर थे। ठीक है, महावीर 24वें तीर्थकर थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अर्थशास्त्र के लेखक किसके समकालीन थे? अर्थशास्त्र के लेखक किसके समकालीन थे? तो फर्स्ट ऑप्शन है आपका अशोक के, सेकंड ऑप्शन है आपका चंद्रगुप्त मौर्य के, थर्ड ऑप्शन है समुद्रगुप्त के और फोर्थ ऑप्शन है आपका चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के। ठीक है, तो अर्थशास्त्र के लेखक कौन किसके समकालीन थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य के। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के समकालीन थे अर्थशास्त्र के लेखक। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे? चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे? फर्स्ट ऑप्शन है आपका काशी में, सेकंड ऑप्शन है नालंदा में, थर्ड ऑप्शन है उज्जैन में, फोर्थ ऑप्शन है श्रवणबेलगोला में। ठीक है, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ पर गुजारे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रवणबेलगोला में। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। श्रवणबेलगोला में चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन गुजारे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सांची का महान स्तूप किसने बनवाया? ठीक है, सांची का महान स्तूप है कहाँ पर है? सॉरी, यहाँ पे मिस्टेक है थोड़ा। सांची का महान स्तूप कहाँ पे है? फर्स्ट ऑप्शन है उत्तर प्रदेश में, सेकंड ऑप्शन है मध्य प्रदेश में, थर्ड ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश में, फोर्थ ऑप्शन है आंध्र प्रदेश में। ठीक है, तो सांची का महान स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में। ठीक है, सांची का महान स्तूप मध्य प्रदेश में स्थित है और इसे बनवाया किसने था? इसे बनवाया था अशोक ने। इससे नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने अभी पढ़ाया है आपको। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण कहाँ पर प्राप्त किया था? वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण कहाँ पर प्राप्त किया था? फर्स्ट ऑप्शन है पावा में,
सेकंड ऑप्शन है सारनाथ में, थर्ड ऑप्शन है आपका वैशाली में, फोर्थ ऑप्शन है श्रवणबेलगोला में। ठीक है, तो वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण कहाँ पर प्राप्त किया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सारनाथ में। ठीक है, सारनाथ में। तो ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब ठीक है, अब क्वेश्चन बनता है आपका परिनिर्वाण का मतलब क्या होता है। ठीक है, निर्माण का मतलब क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं, इसका मतलब होता है ज्ञान की प्राप्ति। ठीक है, ज्ञान की प्राप्ति। ठीक है, ज्ञान की प्राप्ति। ठीक है, तो परिनिर्वाण का मतलब क्या होता है, ज्ञान की प्राप्ति। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को कहते थे। गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को कहते थे। फर्स्ट ऑप्शन है दिनार, सेकंड ऑप्शन है रुपयक, थर्ड ऑप्शन है शतमान, फोर्थ ऑप्शन है कर्स पद। ठीक है, गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को कहते थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रुपयक। ठीक है, ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को रुपयक कहते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नाट्य शास्त्र की रचना किसने की। नाट्य शास्त्र की रचना किसने की। फर्स्ट ऑप्शन है कबीरदास ने, सेकंड ऑप्शन है कपिल मुनि ने, थर्ड ऑप्शन है पतंजलि ने, फोर्थ ऑप्शन है भरत मुनि ने। ठीक है, तो नाट्य शास्त्र की रचना किसने की, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भरत मुनि ने। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था। फर्स्ट ऑप्शन है कुशीनगर में, सेकंड ऑप्शन है सारनाथ में, थर्ड ऑप्शन है आपका बोधगया में, फोर्थ ऑप्शन है लुम्बिनी में। ठीक है, तो गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लुम्बिनी में। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गीत गोविंद के रचयिता कौन है। गीत गोविंद के रचयिता कौन है। फर्स्ट ऑप्शन है जयदेव, सेकंड ऑप्शन है कालिदास, थर्ड ऑप्शन है वैशाखदत्त, तो फोर्थ ऑप्शन है तुलसीदास। ठीक है, तो गीत गोविंद के रचयिता कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जयदेव। ठीक है, गीत गोविंद के रचयिता कौन है, तो यह है जयदेव। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए